आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे किसी रेफ्रिजरेटर की कंप्रेसर का जो डिस्चार्ज लाइन होता है और इसका डिस्चार्ज लाइन आप देखते होंगे कि रेफ्रिजरेटर के नीचे एक टप होता है और उसमें इसको 2-4 बार क्यों घुमा दिया जाता है। टेक्नीशियन को यहाँ अधिकांश कंफ्यूजन होता है, तो हम आपको बताना चाहते हैं ये इसलिए घुमाया जाता है कि रेफ्रिजरेटर जब आपका डिफ्रॉस्ट होता है उस समय इसमें जो वेस्ट पानी निकलता है वो इसी टब में गिरता है और इस कॉइल के हीट होने से वो पानी भाप बन करके बाहर वायुमंडल में निकल जाता है। यही वजह होता है किसी रेफ्रिजरेटर में ये कॉइल टब के अंदर घुमा दी जाती है। मेरे ख्याल से आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। थैंक यू।